जय हिंद दोस्तों, आप देख रहे हैं हमारे यूट्यूब चैनल स्नेक सेवर YRY। जय हिंद दोस्तों, मैं हूं आपका दोस्त समीर यादव और आप देख रहे हैं हमारे यूट्यूब चैनल स्नेक सेवर YRY जितेंद्र मैन कैमरामैन के साथ। तो दोस्तों, जैसा कि अभी बताना चाहेंगे, यहाँ देख सकते हैं सांप घर के अंदर घुसा हुआ है और देखना है कि सांप किस जगह पे है, कौन सा सांप है। तो आप लोग वीडियो पे बने रहें। जैसा कि दोस्तों देख सकते हैं, पीछे साइड काफ़ी मतलब सांपों को लेकर के काफ़ी भय बना रहता है लोगों में। तो उसी तरह अभी भय बना हुआ है और देखते हैं सांप को निकालते हैं कि कौन सा सांप है और आप लोग भी देखते रहें। काफी सनसनाहट है और इसी के आसपास में जैसा कि सांप बताया जा रहा है, देख सकते हैं कितना आवाज इसका है, काफी लाउडली आवाज है। पानी है यहाँ, अचानक से यहाँ क्या है, हाथ रखने के दौरान ही यहाँ से किसी को काट सकता है। ये देखिए दोस्तों, काफी फाइन है और देख सकते हैं सांप को, बहुत ही एग्रेसिव है। और अभी हम लोग इस सांप को रेस्क्यू करने वाले हैं। देख सकते हैं, इसको बाहर निकालते हैं। यहाँ कुछ काम हो रहा था क्या? कहाँ तक बोले? कौन सा भैया? देखिए इसके बारे में बताते हैं, ठीक है। उनका क्वेश्चन सही था, ठीक है, कि कौन सा सांप है, ताकि इस सांप को हम लोग एक ही भाषा से जानते हैं, खरीस, लोकल भाषा में, ठीक है। लेकिन इसका अगर देखा जाए तो इसके हिंदी में हम लोग इसको नाग के नाम से जानते हैं, इंग्लिश में हम लोग इसको स्पेक्टिकल कोबरा के नाम से जानते हैं, ठीक है। हम लोग खरीद बोल देते हैं, फालतू बोलते हैं। नहीं, सही है। अपना जगह में लोकल नाम हर किसी चीज का होता है। बिल्कुल सही। कोबरा में बहुत सारे प्रजाति है ना, और एक लंबा वाला। कभी अपने आप को सामने देख लेने के बाद, खतरा महसूस करने के बाद ये फुफकारता भी है और इसी दौरान पता चलता है। कौन देखे थे आपको पहले? देख सकते हैं, वो बच्ची देखी थी ना। तो मतलब कैसे देखे इसको, कैसे पता चला कि पानी लेने जा रहे थे? क्या हुआ? झाड़ू लगा रहे थे, उसी दौरान मतलब आवाज आया ना। देख सकते दोस्तों, झाड़ू लगाते समय आवाज आती है। आवाज आने के दौरान ये अभी अलर्ट हो गया और फुफकारने के बाद उनको पता चला कि यहाँ सुबह में सांप घुसा हुआ है। जैसे हम लोग को सूचना मिला, हम लोग की टीम आकर के तत्काल इसको सही सुरक्षित तरीके से रेस्क्यू करके इसको फिर से जंगल में पुनः रिलीज कर दिया जाएगा। तो दोस्तों, चाहेंगे आप, अगर हमारा वीडियो आपको पसंद आता है तो ज़्यादा से ज़्यादा सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। और किसी तरह का कोई भी जानकारी हो सांपों से जुड़ी या एनिमल से जुड़े तो आप हमारे पास कमेंट्स कीजिए। तब तक के लिए दोस्तों, जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।